नमस्कार मी सिद्धार्थ भडकुंबे जनता संघर्ष न्यूज मध्ये आपल्या सर्वांचं स्वागत आहे हैदरा येथील हजरत ख्वाजा हाजी सैफन मुलुक यांचा आठशे वा उर्स संपन्न सोलापूर जिल्हा अक्कलकोट तालुका हैदरा येथील हजरत ख्वाजा हाजी सैफन मुलुक कादरी रहमतुल्ला हैदरा शरीफ यांचा आठशे वा उरुस मुबारक उत्साहात व श्रद्धाभावनेने संपन्न झाला दिनांक सोळा नोव्हेंबर दोन हजार पंचवीस रोजी कर्नाटकातील कब्बणकरजगी येथील पाटील यांच्या निवासस्थानातून संदलविधी पार पडला बैलगाडीच्या सजवलेल्या रथातून निघालेली संदल मिरवणूक ढोलताशांच्या निनादात पहाटे पाच वाजता दर्गा परिसरात दाखल झाली त्यानंतर संदलमालीचा कार्यक्रम मोठ्या श्रद्धेने पार पडला उरुस निमित्त दिनांक सतरा नोव्हेंबर दोन हजार पंचवीस रोजी दर्गा मैदानात रात्री दहा वाजता कव्वाली मुकाबल्याचे आयोजन करण्यात आले होते राजस्थानचे प्रसिद्ध कव्वाल नवशाद शोहला व दिल्लीच्या नामांकित कव्वालन इरम चिस्ती यांनी सादर केलेल्या बहारदार कव्वालीने उपस्थित भक्तांना मंत्रमुग्ध केले यावेळी दरगा ट्रस्टचे चेअरमन एमडी रफिक मुजावर यांनी प्रसारमाध्यमांशी संवाद साधत उर्साच्या यशस्वी आयोजनाबाबत समाधान व्यक्त केले तसेच दर्गा ट्रस्टच्या वतीने कार्यक्रमाला उपस्थित मान्यवरांचा सत्कार करण्यात आला ट्रस्टचे व्हाईस चेअरमन शकील मुजावर यांच्या हस्ते मान्यवरांचा सन्मान करण्यात आला उर्स मुबारक हजरत ख्वाजा हाजी सैफुल चिस्ती, कादरी हम जो, इस साल में जो कुछ सोच के चेंजेस करना हम आने वाले जो भाविक लोग हैं उनको जो इतनी तकलीफ हो रही थी ताकि बैठने के लिए जगह नहीं था सही से और लोग आते ही जगह नहीं इतनी तादाद से पब्लिक आती इंतजाम सही नहीं होते ऐसा हर एक मुराद मुरादी का कहना था तो हम इस साल साढ़े तीन एकड़ जगह में कंक्रीटिंग और फर्सी का काम किए करके लोगों को बैठने के लिए सुविधा और इस साल माशाल्लाह जो अंदर का भी काम है माननीय साहेब सचिन दादा कल्याण शेट्टी साहब के तरफ से जो एक करोड़ चौतीस लाख रुपए मंजूर हो गया था जो उनका काम का भी अंजाम दे चुके हैं उन्होंने फीवर ब्लॉक गट्टू लगाए तो पब्लिक को इस साल में कोई तकलीफ ना हो ये सोचकर हम काम करते रहे अगर इस साल कुछ चुका है कुछ रहा है आने वाले साल तक हम उसको पूरा भी करेंगे और आने वाले साल तक हम एक अच्छी शुरुआत यानी हम सोचे हैं कि भाविक लोगों को रहने के लिए सुविधा अटैच बाथरूम रूम बनाना एक साठ रूम बनाना हमारे वाइस चेयरमैन और सेक्रेटरी साहब और हमारे साथी सभी ट्रस्टियों ने ये जिम्मेदारी दी है कि अगले साल आने तक कम से कम हम वो कमरों को तैयारी करने की कोशिश करेंगे एसी वाले भी रहेंगे और नॉन एसी वाले भी रहेंगे और गांव के सरपंच और बीजेपी के तालुका उपाध्यक्ष माननीय मलकन्ना पीरप्पा कोगनोरे उन्होंने भी हमको बहुत साथ दिए हैं ताकि तमाम हिंदू भाइयों ने भी चढ़ बढ़कर दरगाह के डेवलपमेंट काम के अंदर हिस्सा ले रहे हैं और उन्होंने भी बताए हैं अगर आपको कई अड़चने आती है तो हम आएंगे हम उसको सॉल्व करेंगे आप डेवलपमेंट अच्छा कर रहे हैं हम आपके साथ में है बोलकर आज सुबह उन लोगों की मीटिंग लिया आता उन मीटिंग के अंदर हमको विश्वास दिए हैं कि आने वाले साल में भी हम इससे अच्छा काम करेंगे सब मिलकर या कार्यक्रमास सागर कल्याण शेटी नेरूर साहेब गावचे मान्यवर पाटील यांच्यासह मोठ्या संख्येने भक्त व नागरिक उपस्थित होते उरुष मुबारक सात सोहळा धार्मिक जल्लोषात पार पडल्यानंतर समाधान कार्यकर्त्या संपन्न झाला जनता संघर्ष न्यूज सिद्धार्थ भडकुंबे अक्कलकोट अशाच नवनवीन घडामोडी पाहण्यासाठी जनता संघर्ष न्यूज चॅनेलला लाईक करा शेअर करा आणि सबस्क्राईब करायला विसरू नका